Hello kids. Welcome to PS classes. Our objective is to create love for education. Let's begin with the video. हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? स्वागत है सभी बच्चों का मेरे चैनल पे। मेरा नाम है पिंकी सिंघल और मैं हूँ एक मदर टीचर और हम कर रहे हैं हमारे वॉवल्स के लॉन्ग साउंड। पिछली वीडियो में बेटा मैंने आपको करवाया था कि हमारा जो ए है उसका लॉन्ग साउंड क्या होता है, ठीक है, और कौन कौन से वॉवल्स हैं जो मिलके लॉन्ग का ए साउंड बनाते हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। सबसे पहले थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं। ये दो कॉन्सेप्ट जो है बेटा ये सभी वॉवल्स के ऊपर लागू होते हैं, ठीक है। कौन सा? ओपन वॉवल का और वॉवल कॉन्सोनेंट ई का कॉन्सेप्ट। ओके बेटा, ओपन वॉवल मैंने आपको बताया था बेटा, आप पिछले वीडियोस में जाके अच्छे से आप चेक कर सकते हैं। ओके, उसके बाद मैंने आपको कराया था वॉवल कॉन्सोनेंट ई, यानी वॉवल कोई भी है कॉन्सोनेंट और उसके बाद ई होता है तो वॉवल अपना लॉन्ग साउंड देते हैं, ठीक है बेटा। उसके बाद मैंने आपको करवाया था ए आई और ए वाई, ये दोनों मिलके हमको लॉन्ग ए का साउंड देते हैं। फाइन, जैसे मेल, मेल ए लॉन्ग ए का साउंड देते हैं। ए वाई जैसे बे, फाइन बेटा, बे, ब ए बे, तो यहाँ पे भी ये ए का लॉन्ग साउंड दे रहे हैं। ओके बेटा, और इसमें एक चीज मैं आपको और बताऊं, जो ए आई है वो हमेशा मिडल में होता है और ए वाई हमेशा वर्ड के लास्ट में होता है। ओके, तो मोस्टली हमारे जो ए आई वाले वर्ड्स होते हैं वो उसमें ए आई जो होता है वो वर्ड के मिडल में होता है, जैसे मेल, वेल, ओके, सेल, तो इसमें हमारा ए आई मिडल में रहता है। और बे, वे, और होगा हमारा इसमें डे, मे, तो उसमें सभी ए वाई जो है वो हमारा लास्ट में होता है, ठीक है बेटा। तो ये 4 हमने कर लिए थे। ओपन वॉवल हमने कर लिया, वॉवल कॉन्सोनेंट ई का कॉन्सेप्ट हमने क्लियर किया बेटा। ए आई और ए वाई हमने पिछले वीडियो में किया। आज हम सीखेंगे ई वाई, ई ए, ई आई जी एच, ई आई और ए आई जी एच का साउंड। फाइन बेटा, तो ये जितने भी यहाँ पे मैंने लिखे हैं बेटा, और एक यहाँ लिखा है मैंने ए आई जी एच। फाइन, ये 4 जो हमारे अल्फाबेट हैं वो मिलके हमको लॉन्ग ए का साउंड देते हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहले यही स्टार्ट करते हैं, ए आई जी एच। ओके, ए आई जी एच, ये हमको यहाँ पे लॉन्ग ए का साउंड देते हैं। तो ये वर्ड कैसे होता है? स, ट, स्ट, स्ट्र, ए, ट, स्ट्रेट, स्ट्रेट। ओके, और बेटा ये ए आई जी एच का जो कॉम्बिनेशन है जो हमको लॉन्ग साउंड देता है वो मोस्टली हमको स्ट्रेट वर्ड में ही मिलता है। राइट, यहाँ इससे कोई कंपाउंड वर्ड हो सकता है जैसे स्ट्रेट फॉरवर्ड, स्ट्रेट वे, तो जिसमें स्ट्रेट वर्ड रहेगा उसमें ए आई जी एच हमको लॉन्ग ए का साउंड देंगे। फाइन, तो या आप ऐसे भी कह सकते हैं कि इसमें जी एच साइलेंट है, ए आई लॉन्ग ए का साउंड दे रहा है, तो ऐसे भी बोल सकते हैं बेटा। बट ए आई जी एच का कॉम्बिनेशन स्ट्रेट वर्ड में लॉन्ग ए का साउंड देते हैं। फाइन, तो ये बनता है स्ट्र, स्ट्र, ए, ट, स्ट्रेट। फाइन, चलिए अब देखते हैं दूसरे वर्ड्स बेटा। ई वाई का कॉम्बिनेशन, ई वाई, ई वाई, ये दोनों मिलके हमको देते हैं लॉन्ग ए का साउंड। किन किन वर्ड्स में देते हैं बेटा? ये मोस्टली मैंने वही वर्ड्स लिखे हैं जो हम डेली में यूज करते हैं। फाइन, तो आप इनको अच्छे से रीड करने की प्रैक्टिस करिए, इनको लर्न करिए अच्छे से। फाइन, जैसे डे, द, ए, डे। फाइन, उसके बाद हे, ह, ए, लॉन्ग ए का साउंड आ रहा है, हे। ओके, वे, वो, डब्ल्यू एच, ये हमारा डायग्राफ। ओके, वो, वे, वे, इसमें भी हमारा ई आई हमको लॉन्ग ए का साउंड दे रहा है। ओबे, ओके, ओबे, ए ई वाई, ए का साउंड दे रहे हैं। ओके, ओबे। फाइन, उसके बाद आते हैं ये वर्ड
सर, सर, वे, वो ए, वे। फाइन। इसको ये देखिए, इसमें शॉर्ट साउंड है, स र, सर, वे, वो ए, ये लॉन्ग साउंड दे रहा है हमको, लॉन्ग साउंड ऑफ ए। तो वर्ड्स पढ़िए, द ए, ह ए, व ए, ऑ बे। फाइन। उसके बाद सर, वे। ओके, तो ई और वाई का कॉम्बिनेशन भी हमको लॉन्ग ए का साउंड देता है। ओके बेटा, चलिए। और ये है हमारा ई ए, जो हमको 3 तरह के साउंड देता है। बट यहाँ पे मैं आपको बताऊंगी, यहाँ पे मैंने कुछ ऐसे कॉमन जो रूटीन में यूज होने के वर्ड्स हैं जिसमें ई ए हमको लॉन्ग ए का साउंड दे रहा है। ठीक है, कैसे? देखिए, ब्र, ब्र ए। देखिए, ए का लॉन्ग साउंड, मैंने बताया था ना, अल्फाबेट का नाम ही उसका लॉन्ग साउंड होता है। फाइन। तो ब्र ए, क, ब्रेक। फाइन। उसके बाद देखिए यहाँ पे ग्र, ग्र ए, ट, ग्रेट। ओके, नेक्स्ट ब ए, र, बेर। ओके, नेक्स्ट ट ए, र, टेयर। ओके, वेयर, व ए, र, वेयर, वेयर। तो देखिए, इन वर्ड्स में भी ई ए जो है वो हमको लॉन्ग ए का साउंड देते हैं। ओके बेटा, तो इन सारे वर्ड्स में देखिए, ब्रेक, ग्रेट, बेयर, टेयर, वेयर। ओके, तो इन सब में भी जो ये ई ए का कॉम्बिनेशन है बेटा, ये हमको लॉन्ग ए का साउंड देते हैं। फाइन। आते हैं नेक्स्ट पे। नेक्स्ट है बेटा हमारा ई आई जी एच। 4 इसमें हमारे क्या है, 2 तो है हमारे वॉवल्स और 2 है हमारे कॉन्सोनेंट। तो 4 अल्फाबेट्स, 4 अल्फाबेट्स मिलके हमें एक साउंड देते हैं लॉन्ग ए का। कौन सा? लॉन्ग ए का साउंड देते हैं बेटा। कैसे? देखिए, वर्ड रीड करिए, ए, ट, 8। ओके, हमारा नंबर वाला 8। और इससे रिलेटेड सारे वर्ड्स हो सकते हैं बेटा, जैसे 80 हो गया, 18 हो गया। तो उसमें सब में ए लॉन्ग साउंड, इसका ई आई जी एच ए का लॉन्ग साउंड दे रहा है। ओके बेटा, जैसे व ए, ट, वेट, वेट। इंतजार वाला नहीं, भार वाला, भार वाला। आपका वेट कितना है। ओके, उसके बाद फ्रेट, फ्र ए, ट। साउंड्स के साथ रीड करिए बेटा, हर वर्ड आप आराम से रीड कर सकते हैं, कुछ हमारे साइड वर्ड्स को छोड़ के। ओके बेटा, चलिए देखिए, 8, 8, 8, व 8, वेट, फ्र 8, फ्रेट मीन्स किराया, ने, न, ए, बर, नेबर, पड़ोसी हमारा, नेबर। फाइन। ओके, तो ये हुआ ई आई जी एच का कॉम्बिनेशन बेटा, जो हमको लॉन्ग ए का साउंड देते हैं। कौन सा साउंड देते हैं बेटा? लॉन्ग ए का साउंड देते हैं। फाइन। तो वर्ड कौन कौन से हमारे? 8, वेट, फ्रेट, नेबर। ओके, चलिए नेक्स्ट है हमारा ई आई। बहुत रेयर कॉम्बिनेशन है बेटा, जो मोस्ट कॉमनली यूज है, जो हमें, जिन्हें हम बहुत ज्यादा यूज करते हैं एज अ लॉन्ग साउंड ऑफ ए, वो रहता है हमारा VCE। ओके, AR, AY। फाइन। जो ये नीचे के 3 और 4 है, ये बहुत रेयर यूज होते हैं। बहुत मतलब रेयर मीन्स ये जो ऊपर वाले हैं, इनको हम अगर ऐसे बोले कि हमारा 85% इन वर्ड्स में है हमारा लॉन्ग ए का लॉन्ग साउंड। बाकी ये जो बचते हैं नीचे आपके हैं ये 3 और 5
और एक वो 6। जो ये 6 कॉम्बिनेशन है ये 15% के आसपास है बेटा, बहुत रेयर यूज होते हैं। ओके, इनके बहुत रेयर वर्ड्स आपको मिलेंगे जिसमें ए है, ई वाई है, जो ए का लॉन्ग साउंड दे रहे हैं। फाइन बेटा, चलिए नेक्स्ट जो कॉम्बिनेशन है ई आई। ई आई लॉन्ग ए का साउंड देते हैं, जैसे अब कैसे पढ़ेंगे, व ए वेन, वेन। ओके, द ए और देयर, देयर। ओके, व ए वेल और ह ए here means वारिस। ओके बेटा, तो यहाँ पे भी देखिए मैंने कोशिश की है कि मैं वही वर्ड्स अपने बोर्ड पे लिखूं या वही वर्ड्स मैं आपको बताऊं जो हम कॉमनली यूज करते हैं। ठीक है बेटा, जैसे देयर, हेयर। ठीक है, फाइन, वेन, वेन। तो इनमें ई आई जो है वो हमको लॉन्ग ए का साउंड दे रहा है। कौन सा साउंड दे रहा है बेटा, लॉन्ग ए का साउंड दे रहा है। ठीक है, हाँ जी बेटा, अब हम रिवीजन करते हैं हमारे लॉन्ग साउंड ऑफ ए के जो पिछली वीडियो में हमने किए थे और जो आज हमने किए हैं उनका एक रिवीजन कर लेते हैं बेटा। सबसे पहले है हमारा ओपन वॉवल, जिसको मैं ओपन सिलेबल भी बोलती हूँ। आपको मैंने बताया था हमारे जो सिलेबल्स होते हैं वो हमारा एक टूल है इंग्लिश लैंग्वेज को रीड करने का, जिसे हम सिलेबल्स बोलते हैं। फाइन बेटा, तो ओपन वॉवल्स यानी जहां पे भी हमारा वॉवल ओपन है वो लॉन्ग ए की साउंड देगा। तो चलिए ओपन में हम ले लेते हैं सबसे पहले वर्ड बेबी। ओके, फाइन बेटा, इसमें क्या होगा, जब हम सिलेबल डिवीजन करेंगे तो ये हमारा एक वॉवल है और ये भी वॉवल है, तो ये बीच में जो है अगर दो होते हैं तो दोनों को बराबर इक्वली डिवाइड कर देते हैं, बट अगर एक सिंगल है तो उसे हम सेकंड वाले के हिस्से में दे देते हैं ऐसे। तो हमारा सिलेबल डिवीजन रहेगा बे बी। ओके, डिवीजन के बाद जो हमारे वॉवल्स होते हैं हम उनको इंडिविजुअल मानते हैं। अब ये एक इंडिविजुअल हो गया, ये इंडिविजुअल हो गया। ठीक है, तो अब इसमें क्या रहेगा बेटा, ये ओपन रहेगा तो ये ए नहीं बोलेगा, बैबी नहीं बोलेगा, ये बोलेगा वे, ब ए बी, बेबी। ओके, इसको मैंने ई क्यों पढ़ा, वो आप वाई का जो मैंने वीडियो बनाया बेटा, मैंने 3 पार्ट्स में मैंने उसको बनाया है, तो ये आप वहां जाके चेक कर सकते हैं कि इसको मैंने ई क्यों पढ़ा, बेबी, इसको ई क्यों पढ़ा, जाके आप पिछले वीडियोस में चेक करिए बेटा। ओके, फाइन। अभी मैं आपको बता रही हूँ कि जब हमारा वॉवल जो होता है वो ओपन होता है तो वो हमको लॉन्ग साउंड देता है। जैसे उसने दिया बेबी में, तो जब हम सिलेबल डिवीजन के साथ वर्ड पढ़ते हैं तभी हमें पता चलता है हमें उसे लॉन्ग पढ़ना है या शॉर्ट पढ़ना है। ओके बेटा, तो यहाँ पे मैंने आपको बताया बेबी, यहाँ ए क्यों पढ़ा इसको, क्योंकि जब हमने सिलेबल डिवीजन किया तो ये हमारा ए ओपन हो गया, इसलिए उसने अपना लॉन्ग साउंड दिया ब ए बी, बेबी। तो ये हुआ हमारा ओपन वॉवल। उसके बाद है हमारा सेकंड है हमारा वॉवल कॉन्सोनेंट ई। ओके, जैसे इसका एक वर्ड लेते हैं बेटा, ह आ ट। देखिए ए शॉर्ट साउंड दे रहा है, ए ह आ ट, हैट। अब ये है, देखिए ये है हमारा वॉवल, ये है हमारा कॉन्सोनेंट, और अगर इसके पीछे मैं ई लगा दूं तो क्या हो जाएगा, लॉन्ग साउंड, और ई हमारा क्या रहेगा, साइलेंट। तो ह ए ट, हेट। ओके बेटा, चलिए ये हो गया हमारा VCE वर्ड, वॉवल कॉन्सोनेंट ई। ए आई मेल। ओके, फेल। फाइन बेटा, नेक्स्ट है हमारा ए वाई। ए जैसे डे,
जैसे से। ओके बेटा, उसके बाद है ई वाई, जैसे हमारा डे, ई वाई डे। ओके, उसके बाद ई ए, कौन सा? ई ए, ब एक ब्रेक, ये भी दे रहा है हमारा लॉन्ग ए का साउंड दे रहे हैं बेटा। ओके, नेक्स्ट ई आई जी एच, ई आई जी एच, पीछे लगाएंगे टी, लॉन्ग ए ट, एट। ओके, ई आई में बेटा कौन सा बताया था आपको? वेन। ओके, और ए आई जी एच मैंने बताया था एक ही वर्ड है बेटा, उसको स्ट्रेट, ए आई जी एच टी, ये स्ट्रेट, स्ट्रेट। फाइन, इससे रिलेटेड कंपाउंड वर्ड्स हो सकते हैं बेटा, मैंने आपको बताया, बट वर्ड उसमें स्ट्रेट जरूर रहेगा, जैसे स्ट्रेट वे, स्ट्रेट फॉरवर्ड, इस तरह से वर्ड रहेंगे। स्ट्रेट वर्ड होगा उसमें ए आई जी एच आपको लॉन्ग ए का साउंड देगा। ठीक है बेटा, ये तो थी एक रिवीजन हमारे लॉन्ग साउंड ऑफ ए की। इसको बेटा इनमें जितने भी वर्ड्स हैं आप इन्हें अच्छे से रीड करिए, प्रैक्टिस करिए, रीडिंग प्रैक्टिस अच्छे से करिए बेटा। फाइन, और नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ बेटा दूसरे वॉवल के लॉन्ग साउंड के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय।